वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। जी जनाब, मौसम तब्दील हो रहा है और मौसम तब्दील होने के साथ ही बच्चों में नज़ला ज़ुकाम, फ्लू और खांसी वगैरह बहुत ज़्यादा कॉमन हो जाते हैं। इसके लिए आपको मेडिकेशन की कोई ज़रूरत नहीं। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी अपनी सास का एक बहुत ही आजमूदा नुस्खा जो कि मैं भी यूज़ करती हूँ और इससे बहुत फ़ायदा होता है, घंटों में फ़ायदा होता है। तो इसके लिए आपको ख़ास कोई भी इंग्रेडिएंट की ज़रूरत नहीं। रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो हम बादाम का इस्तेमाल करते हैं, आपको 4 से 5 बादाम चाहिए होंगे और एक बड़ा कप पानी का आपको चाहिए होगा। अब आपने क्या करना है कि पतीली में आपने 1 कप पानी शामिल करके इसमें ये डाल देने हैं बादाम और इसको करना है आपने 3 से 4 मिनट के लिए बॉयल। बादाम हो रहे हैं बॉयल, तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है। अब मैं आपको वीडियो के आखिर में बताऊंगी कि आपने बच्चों को किस तरह से ये बादाम वाला पानी देना है। इससे आपके बच्चे का फ्लू, खांसी, नज़ला ज़ुकाम घंटों में जो है कदरे कम हो जाएगा और 1 या 1.5 दिन में आप देखेंगे कि ख़त्म हो गया है बिल्कुल। पानी हो गया है बॉयल। अब हम इसे एक गिलास में निकाल लेंगे इस तरह से के बादाम आपने अलग कर लेने हैं। अब आप देखें इस पानी का कलर, बादाम का जो एसेंस है वो अब पूरे का पूरा इस पानी में शामिल हो चुका है। ये देखें कलर आप देख सकते हैं इतना ज़बरदस्त सा आ चुका। अब क्या करना है, इस पानी को आपने ठंडा कर लेना है और बच्चे की जब भी आपने छोटे बच्चों की फीडर बनानी है तो थोड़ा सा ये पानी शामिल कर लें और थोड़ा सा कोई भी उबला हुआ पानी जो आपने रखा हुआ है वो शामिल करके फीडर बनाइए। इस पानी की तासीर से घंटों में आपके बच्चे का फ्लू, खांसी इसमें कमी वाक़ई हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा कि क्या आपने ये रेमेडी आजमाई है और क्या आपके बच्चे को इससे फ़र्क पड़ा है या नहीं। अभी के लिए अल्लाह हाफ़िज़।